तो भाई आज टाटीबंध से कॉल आया और सर का कहना है कि आउटडोर यूनिट बहुत ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है। तो आउटडोर यूनिट वाइब्रेट करने का कई कारण हो सकता है, या तो कोई भी पार्ट्स ढीला हो, कंप्रेसर का नट ढीला हो, या आउटडोर का स्टैंड ढीला हो, या दीवार से वाइब्रेशन हो। जाके देखे तो पता चला कि बाकी सब पार्ट्स तो ठीक है, नट वगैरह टाइट किए, सब चीज़ ठीक किए, लेकिन आवाज़ उसका कम नहीं हुआ। तो फिर इसको चालू कंडीशन में चेक किए, तो चालू कंडीशन में चेक करने के बाद भी आवाज़ तो वैसे वैसे ही है और बहुत तेज़ आवाज़ आ रहे हैं। सभी तरफ में एक्स्ट्रा नट लगा दिए जहाँ ज़रूरत था वहाँ, और जो ढीला था उसको टाइट कर दिए। लेकिन इसमें कारण एक चीज़ पता चला कि इसमें हो न हो 101% ऑयलिंग का दिक्कत है। क्या है, एसी बहुत ज़्यादा चलने के बाद ऑयल भी इसका सूख जाता है, तो इसमें ऑयल चार्जिंग करना पड़ेगा। गैस वगैरह चेक किए तो गैस तो ज़्यादा दिखा रहा था, 22 नंबर गैस है, तो 80 का प्रेशर दिखा था, तो गैस को तो थोड़ा कम कर दिया, हीट भी हो रहा था कंप्रेसर तो। लेकिन अब